चलिए, पूरे दिल्ली वालों को अपना परिवार बता रहे अरविंद केजरीवाल। सीधे लिए चलते हैं आपको चित्रा के पास, आपके साथ वहां मेहमान है, बात कीजिए। बिल्कुल, विशाल डडलानी हमारे साथ मौजूद हैं। लगे रहो केजरीवाल, जो नारा न सिर्फ दिल्ली बल्कि देश भर में गूंजा अरविंद केजरीवाल का, वो गाना इन्होंने ही तैयार किया था। विशाल, आज ये तस्वीरें देखकर खचाखच भरी भीड़ और तीसरी बार मुख्यमंत्री पद की शपथ ली है केजरीवाल ने, कैसा लगा? मैं बेहद खुश हूँ। ऑफ कोर्स मैं आम आदमी पार्टी के लिए भी खुश हूँ, लेकिन सबसे ज्यादा मैं दिल्ली की। लाओ यार, दे दो, अरे दे दो, आप अपनी बात भी पूरी करते रहिए। हाँ ठीक है, करते रहेंगे। मैं दिल्ली के जनता के लिए सबसे ज्यादा खुश हूँ, क्योंकि आज दिल्ली ने मेरे हिसाब से ये साबित कर दिया कि एक राजधानी होनी कैसे चाहिए, होनी कैसे चाहिए। दिल्ली ने आज पूरे देश को रास्ता दिखाया है कि सकारात्मक राजनीति को भी वोट मिलते हैं। दिल्ली ने दिखाया कि अगर एक पार्टी काम करके उन कामों के बिना पर इलेक्शन लड़े और सिर्फ उन काम के मुद्दों पर इलेक्शन लड़े, तो भी उनकी जीत जोर से हो सकती है। मैं चाहूंगी वो गाना आप जरूर गुनगुना दीजिए जो हर जगह गूंजता है। बेशक, तो सारी दिल्ली बोले दिल से लगे रहो केजरीवाल। थैंक यू, बहुत शुक्रिया विशाल डडलानी। आपको बता दें कि 11 तारीख को जिस समय रिजल्ट आए थे, उस समय ये गाना लगातार आम आदमी पार्टी के दफ्तर में गूंजता रहा था। एक बार फिर से इस जगह पर भी वही गाना गूंजता हुआ दिखाई दिया और विशाल, जिनके गाने में वो जोश था, जिसके वजह से आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ता बेहद उत्साहित हुए और उसका असर भी पड़ा और हम सब ने देखा दिल्ली को आम आदमी पार्टी के मुखिया अरविंद केजरीवाल ने कितनी आसानी से जीत लिया।